अजमेर शरीफ दरगाह के मुखिया जैन आबिदीन अली ख़ान ने सनीचर के रोज़ पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया पीएफआई और उसकी सियासी शाख सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया एसडीपीआई के सख्त मजम्मत करते हुए मुसलमान नौजवानों से इस इंतहा पसंद तंजीम की हिमायत करने और शरीक होने से मना किया और दरगाह का गलत इस्तेमाल करके नौजवानों को गुमराह करने पर भी फ़िक्र का इजहार किया वेबिनार के जरिए मुल्क के तमाम दरगाहों से खिताब करते हुए उन्होंने इस इंतहा पसंद तंजीम की तेज़ी से बढ़ते हुए असरत और ख़ुद को वाहिद मुसलमानों का सरबरा के तौर पर काबिज करने की भी निशानदेही की आगे कहा कि ये सोशल मीडिया के जरिए नौजवानों को बरगला रहे हैं और सूफी दरगाहों का इस्तेमाल करके अपनी हकीकी मकसद को हासिल करने की चाहते हैं इसलिए उन्होंने सभी दरगाह के इंतजामिया से कहा कि वो इस बात का ख्याल करें कि मुसलमान नौजवान इस तंजीम में शामिल न हों और ना दरगाहों का इस्तेमाल कर सकें जैनुल आबदीन अली ख़ान ने पीएफआई के बढ़ते हुए असरात को रोकने के लिए बैनल मुल्की मुहिम पैगाम इंसानियत और पैगाम अमन चलाने का भी ऐलान किया